नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल में। यूपीटीपीएससी जूनियर असिस्टेंट की टाइपिंग चल रही है और 28 जून की सेकेंड शिफ्ट की टाइपिंग यहाँ पे कंप्लीट हो चुकी है। इसके बारे में फुल रिव्यू करेंगे और कितने फेल, कितने पास, कितनी अटेंडेंस, ये सब चीज़ें यहाँ पे देखने वाले हैं हम। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। तो साथियों, जैसा कि आपको पता है कि हम सबसे पहले देखते हैं कि मैटर कैसा रहा है। अगर मैटर की बात करें तो मैटर इजी टू मॉडरेट रहा है। इस बार हार्ड लेटर बहुत ही कम आए हैं। जो आप जैसे मेरी टाइपिंग में टाइपिंग करते होंगे तो उसमें जो वो टफ जो होता है, टफ वाला सेगमेंट होता है, उसमें जो लेटर आते हैं उसमें के बहुत कम लेटर देखने को यहाँ पे मिले हैं और इजी टू मॉडरेट यहाँ पे देखने को मिला है। और हिंदी में अगर बात करें तो हिंदी में भी नॉर्मल ही रहा है, कोई ख़ास वहाँ पे देखने को नहीं मिला है। तो अब यहाँ पे देखने वाली बात ये हो जाती है कि कितने स्टूडेंट पास हुए और कितने फेल हुए। इस बात की भी जानकारी आपको हम दे देते हैं। जैसे कि अगर टोटल स्टूडेंट कितने आए, तो टोटल अगर स्टूडेंट की बात करें तो 182 स्टूडेंट यहाँ पे देखने को मिले हैं, मतलब इनकी प्रेजेंटेशन हुई है। और इसमें टोटल हम आपको बता दें 168 लड़के यहाँ पे पास हो गए हैं। टाइपिंग बहुत ज़्यादा लेवल पे यहाँ पे लोगों की निकली है इसमें, ठीक है। 168 लोग यहाँ पे पास आउट हो गए हैं और यहाँ पे जो 14 स्टूडेंट जो हैं फेल हुए हैं। 4 हिंदी में फेल हुए हैं, 10 इंग्लिश में फेल हुए हैं। और अगर बात करें यहाँ पे टोटल दोनों में कितने फेल हुए हैं, 2 स्टूडेंट दोनों में फेल हो गए हैं। और यहाँ पे हम बताना चाहेंगे कि जो नेक्स्ट वीडियो हमारा आने वाला है उसमें 2 महत्वपूर्ण गलतियाँ जो स्टूडेंट कर रहे हैं उसको हम लेकर सम्मिलित करेंगे और उसी की वजह से ज़्यादातर स्टूडेंट फेल हो रहे हैं। तो वो ज़रूर देखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।